यद्यपि विमान जमीन पर उतर चुका है, लेकिन अपने और अन्य लोगों की सुरक्षा के लिए कृपया आप अपनी कुर्सी पर बैठी रहें और कुर्सी की पेटी को तब तक बांधे रखें जब तक कि विमान अंतिम पड़ाव पर नहीं पहुंच जाता है और कुर्सी की पेटी संकेत बंद नहीं हो जाती है। कृपया सर के ऊपर के कक्ष को खोलने के दौरान सावधानी बरतें, क्योंकि हो सकता है कि उड़ान के दौरान आपका सामान खिसक गया हो और वे नीचे गिरकर चोट का कारण बन सकता है। विमान से निकलते समय यह सुनिश्चित करें कि आपके सभी व्यक्तिगत सामान आपके साथ हैं। आपको याद दिलाया जाता है कि जब तक आप टर्मिनल बिल्डिंग के अंदर हैं और किसी धूम्रपान क्षेत्र में नहीं पहुंच जाते, धूम्रपान निषेध है। चूंकि विमान उतर चुका है और रनवे को छोड़ चुका है, अब मोबाइल फोन का उपयोग सुरक्षित है। फ्लाई दबाव का चयन करने के लिए धन्यवाद।